तो दोस्तों हम बात करने जा रहे हैं मेडिसिनल प्लांट अड़ूसा के बारे में। अड़ूसा आयुर्वेद की सबसे महत्वपूर्ण औषधि जिसे आयुर्वेद में उच्च मकाम प्राप्त है। अलग अलग भाषाओं में इसको अलग अलग नाम से पुकारा जाता है, जैसे कि संस्कृत में वास्क, मराठी और हिंदी में अड़ूसा और बंगाली में बसाका के नाम से इसको पुकारते हैं। इंग्लिश में मालाबार नट के नाम से जाना जाता है। दोस्तों ये पौधा 4 से 8 फीट तक लंबा होता है। अड़ूसा के पत्ते अमरूद के पत्तों की तरह लंबे होते हैं। इसमें सफ़ेद रंग के फूल लगते हैं और ये भारतवर्ष में हर जगह पाई जाती है, सिवाय उन पहाड़ी इलाकों के जहाँ पर बहुत बर्फबारी होती है। दोस्तों इस पौधे के अंदर अनेकों दिव्य गुण होते हैं। मनुष्य को भयंकर कष्ट और पीड़ा से छुटकारा दिला सकती है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि उड़ीसा की दो किस्में होती हैं, एक काला, दूसरा सफ़ेद। उड़ीसा के फूल सफ़ेद होते हैं, वह लकड़ी कोमल और हल्की होती है। दोस्तों इसे प्राचीन समय से ही लोग खांसी, अतिसार, वमन, बुखार और सूजन जैसे रोगों में इसका प्रयोग करते आ रहे हैं। साथ ही आयुर्वेद में इसे खांसी, श्वास व टीबी रोग की अद्भुत औषधि मानी जाती है। तो दोस्तों इस पौधे की जड़ और पत्ते हर प्रकार की खांसी में लाभदायक हैं। कफ रोगों व चढ़ते उतरने वाले बुखार में अड़ूसा बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों अड़ूसा श्वास नलियों की सूजन को दूर करके खांसी के प्रभाव को दूर करता है। दोस्तों ये कफ को ढीला व पतला कर देता है, जिस कारण वह आसानी से शरीर से बाहर निकल जाता है और रोगी को आराम मिलता है। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस औषधि की जड़ और पत्तों का इस्तेमाल किया जाता है, तो आज हम आपको सिर्फ जड़ का इस्तेमाल करने के बारे में बताने जा रहे हैं, और जड़ से आप औषधि कैसी बनाएंगे इसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं। आप ये वीडियो ज़रूर देखें और नुस्खा नोट करें, बहुत ही मुफीद है। औषधि बनाने का तरीका। आप बसाका की जड़ को निकाल लें, इसको अच्छी तरह से धो लें और इसके ऊपर के छिलके उतारें। ये काफी नरम होते हैं। आप ऊपर के इसके छिलके, जितने छिलके आप उतार सकते हैं, इसको उतारें। और दोस्तों इतने ही तुलसी के पत्ते लेकर उनको भी कुट कर दोनों को आपस में मिलाकर पेस्ट बना लें। इसको सिलबट्टे पर भी कुट सकते हैं। बिल्कुल बारीक आप इसकी पेस्ट बना लें और एक कोली में या कांच के जार में आप इसको डालें। जितनी आपकी पेस्ट बनी हुई है उसी में उतना शहद मिलाकर ये अच्छी तरह से इसको आप मिक्स कर, 1 चम्मच सुबह और 1 शाम बड़ों को, और इसी तरह छोटों के लिए आप इसकी डोज कम कर सकते हैं। दोस्तों ये एक ऐसी औषधि है जो कि सभी के लिए गुणकारी है। जैसे कि बच्चे, जवान, बूढ़े इसको सभी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत छोटे बच्चे हैं तो उनको आप इसकी डोज कम कर दें, सुबह शाम इसको इस्तेमाल करना है। जैसे मैंने पहले बताया, हफ्ता 10 दिन, 15 दिन या महीना भी कर सकते हैं। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि ये एक ऐसी औषधि है कि तमाम तरह के छाती के रोग, पुरानी खांसी, दमा, टीबी, ब्रोंकाइटिस, सांस की नलियों की सिकुड़न में ये बहुत ही लाभदायक है। आप ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि सबको इसका फ़ायदा मिल सके। दोस्तों इसका इस्तेमाल करें। हम इसी औषधि का अपने लिए भी इस्तेमाल करते हैं, बहुत ही मुफीद है। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। खुदा आप सबको सलामत रखे।